Okay, so Jai Hind दोस्तों. So today's our topic about fiber optic cable, and this is part 2 video. Okay, so we cover in this video. Okay, so let's start. So there are two types of fiber optic cable. Number one is single mode and second is multi mode. So what is single mode fiber optic cable? Single mode fiber optic cable is very costly and its core is very thin. सिंगल मोड फाइबर ऑप्टिक केबल जो है वो बहुत ही महंगा होता है और उसका जो कोर होता है वो बहुत ही पतला होता है. ओके, सो पतला होने का रीज़न ये है कि उसमें लाइट के फॉर्म में जो डेटा ट्रांसमिट होता है वो बहुत ही तेज़ी से हो. ओके, क्योंकि अगर हम देखें जैसे एक हम डिजाइन लेके देखते हैं. जैसे ये एक आप समझ लीजिए फाइबर ऑप्टिक केबल है. ओके, और ये जितना पतला होगा उतना तेज़ी से हमारा डेटा ट्रांसमिट होगा इसमें. क्योंकि डेटा हमारा ट्रांसमिट कैसे होता है? जिगजैग पाथ में. ओके, तो अगर इस साइड से हमारा डेटा आ रहा है तो ये ऐसे आएगा, ऊपर ही परत से टकराएगा, फिर टकराने के बाद नीचे वाली परत से टकराएगा, फिर ऊपर परत पे टकराएगा, नीचे वाले से टकराएगा, ऊपर से टकराएगा. इस तरह से जिगजैग करते हुए हमारा डेटा ट्रांसमिट होता है. ओके, तो हमारा जितना ये पतला होगा फाइबर ऑप्टिक केबल का जो कोर है, लाइट उतना ही तेज़ी से पास होगा क्योंकि उसको टकराने का जो टाइम ड्यूरेशन मिल पा रहा है वो कम हो जाएगा. बात समझ में आ रही है आपको? तो ये इसका मतलब है. ओके, सो आई होप कि आपको ये पॉइंट समझ में आया होगा. सो नेक्स्ट पॉइंट की अगर हम बात करें, फाइबर ऑप्टिक केबल इज़ वेरी थिन लाइक पीस ऑफ हेयर. तो फाइबर ऑप्टिक केबल क्या होता है कि ये हमारे बाल के एक पीस के बराबर आप बोल सकते हैं. उसका उतना ये होता है, का लेंथ होता है. ओके, तो सेकेंड पॉइंट हमारा ये था. नेक्स्ट की अगर हम बात करें थर्ड पॉइंट की, सो इट्स कोर डायमीटर इज़ 8.3 टू 10 माइक्रोन्स. तो इसका कोर जो होता है वो 8.3 से लेकर 10 माइक्रोन्स तक होता है. ओके, माइक्रोन्स की अगर हम बात करें तो वो हमारे कोर के बारे में बताता है कि कोर हमारा कितना थिकनेस है. गॉट इट? सो जिसके अंदर हम लाइट बहुत तेज़ी से पास कर सकते हैं. ओके, तो जैसे कि हमने आपको डायग्राम में बताया. ओके, सो नेक्स्ट पॉइंट इज लाइट पासेस थ्रू डायोड इन सिंगल मोड. तो सिंगल मोड फाइबर ऑप्टिक केबल में क्या होता है कि लाइट जो पास करती है वो डायोड लगा हुआ होता है उसमें. ओके, सो डायोड के फॉर्म में हमारी लाइट ट्रेवल करती है फ्रॉम सोर्स टू डेस्टिनेशन. ओके, सो नेक्स्ट पॉइंट इज इट यूजेस फॉर लॉन्ग डिस्टेंस लाइक इन किलोमीटर्स. तो सिंगल मोड फाइबर ऑप्टिक केबल हमारे किलोमीटर्स के हिसाब से यूज़ किए जाते हैं. जैसे अगर हमें सिटी टू सिटी अगर कनेक्ट करना हो तो वहाँ पे सिंगल मोड फाइबर ऑप्टिक केबल यूज़ होगा. जैसे मुंबई टू दिल्ली को अगर कनेक्ट करना हो इंटरनेट से थ्रू फाइबर ऑप्टिक केबल तो वहाँ पे सिंगल मोड फाइबर ऑप्टिक केबल यूज होता है. ओके, तो ये किलोमीटर्स के हिसाब के लिए बने हुए होते हैं हमारे सिंगल मोड, जिससे कि हमारी डेटा बहुत ही तीव्र गति से ट्रांसमिट हो. ओके, अगर हम नेक्स्ट बात करें हमारी दूसरी टाइप की सिंगल फाइबर ऑप्टिक केबल के बारे में, तो वो होती है हमारी मल्टी मोड फाइबर ऑप्टिक केबल. सो व्हाट इज मल्टी मोड फाइबर ऑप्टिक केबल? इट इज़ लेस कॉस्टली देन सिंगल मोड. ये क्या है? सिंगल मोड फाइबर ऑप्टिक केबल से कम सस्ती है. ओके,
सो इट्स कोर इज ग्रेटर देन सिंगल मोड फाइबर केबल फ्रॉम 50 टू 100 माइक्रोन्स। तो ये क्या है, इसकी कोर क्या है, मल्टी मोड फाइबर ऑप्टिक केबल की इसका लेंथ है जो कोर का, वो 50 से 100 माइक्रोन्स के बीच में उसका होता है। ठीक है। सो अगर हम एक डायग्राम देखें, जस्ट वेट, मल्टी मोड फाइबर ऑप्टिक केबल कोर डिजाइन। ओके, सो जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं इसका कोर, ठीक है। सो इसको हम क्या बोलते हैं, कोर। तो ये क्या होता है, 50 टू 100 माइक्रोन्स। फिफ्टी टू 100 माइक्रोन्स के बीच में ये इसका कोर बना हुआ होता है। सॉरी, ओके। सो नेक्स्ट अगर हम बात करें, क्या था हमारा, मल्टी मोड फाइबर ऑप्टिक केबल। ओके, सो नेक्स्ट पॉइंट की अगर हम बात करें, सो मल्टी मोड फाइबर ऑप्टिक केबल यूज्ड विद इन कैंपस, ऑफिसेज, हाउसेज एंड इन लैन नेटवर्क। ओके, सो मल्टी मोड हमारा लैन नेटवर्क में भी यूज होता है, ऑफिस में भी यूज होता है, कैंपस या हाउस वगैरह में हम यूज कर सकते हैं इसको। ओके, और मल्टी मोड फाइबर ऑप्टिक केबल में हमारा क्या होता है, एलईडी लगा हुआ होता है, जिसमें कि हमारे एलईडी के थ्रू डेटा ट्रांसमिट हो सके। ठीक है। सो यहाँ पे एक नोट दिया गया है। सो नोट क्या बोलता है इसके बारे में बात कर लें। वी कैन नॉट यूज सिंगल मोड्स इक्विपमेंट इन मल्टी मोड फाइबर ऑप्टिक केबल। तो सिंगल मोड का इक्विपमेंट जो होता है वो हम फाइबर ऑप्टिक केबल मल्टी मोड फाइबर ऑप्टिक केबल में यूज़ नहीं कर सकते हैं। और जो मल्टी मोड फाइबर ऑप्टिक केबल का जो इक्विपमेंट है वो सिंगल मोड में हम यूज़ नहीं कर सकते हैं। ओके, तो इसका मतलब ये है। सो ये रहा आज का हमारा वीडियो, टाइप्स ऑफ फाइबर ऑप्टिक केबल। सो और हम इमेज वगैरह से क्लियर करना चाहें तो देख सकते हैं। तो ये हमारा लाइट के फॉर्म में डेटा को ट्रांसमिट करती है, जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं। इसमें लेज़र लाइट का यूज होता है, जिसे 1:2 देखिए ये यहाँ पे एक इमेज दिया गया है। तो ये काम करती है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन पे। ओके, सो यहाँ से हमारा लाइट पास किया गया, जस्ट वेट। ओके, सो यहाँ से हमारा लाइट पास हो रहा है यहाँ से, और ये देखिए कैसे कैसे टकरा के जा रही है, फिर यहाँ पे टकराई, फिर यहाँ, फिर यहाँ, फिर डेटा ट्रांसमिट हो रहा है इस तरह से। ओके, सो यहाँ पे लाइट के फॉर्म में डेटा को ट्रांसमिट किया जा रहा है। ओके, सो ये था आज का हमारा टॉपिक, फाइबर ऑप्टिक केबल का प्रकार। ओके, सो आई होप कि ये वीडियो आपको समझ आया होगा, और इस वीडियो पे आप नए हैं तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। ओके, सो चलते हैं, बाय बाय, टेक केयर।